मतदान करण्याच्या संदर्भातून आव्हान करण्यासाठी आलेले आहे तुरबे गावमध्ये आणि कोपरी गावामध्ये स्थानिक भूमिपुत्र माथाडी कामगार आणि इतर आपल्या समाजाची वसाहत आहे ही निवडणूक विकासाच्या कामाबरोबरच या असलेल्या नवी मुंबईच्या परिवर्तनाचे आहे असलेल्या सेक्टर मध्ये कामगार वस्ती पण आहे तिथे मी अनेक वर्षापासून काम करतोय एक माझे आपलेचे असलेले संबंध आणि त्याचबरोबर भूमिपुत्रांच्या असलेल्या या विकासाच्या संदर्भातून ही ने नगर सेवक मन का है यहाँ पे मौजूद हमारे सब भाइयों बहनों को मैं कहना चाहता हूँ आप बीजेपी को मत देने वाले हैं क्या नहीं, नहीं। आप महायुति में शिवसेना का जो उम्मीदवार है शिंदेगढ़ को आप उधर मत देने वाले हैं क्या नहीं।, नहीं क्यों नहीं देने वाले इसके लिए मैं बताना चाहता हूं यहां महाराष्ट्र में इलेक्शन हो रहा है देश में इलेक्शन हो गए नई मुंबई में अभी इलेक्शन हो रहा है मैं यहां के भाइयों बहनों को कहना चाहता हूं हमने आजादी ली है आजादी होने के बाद आज हमें डर महसूस हो रहा है सत्ता पाने के लिए बीजेपी और उनके मित्र पक्ष सत्ता हासिल करने के लिए यहां पे आपस में जात धर्म भी लड़ाई लड़ा, लड़ाने की कोशिश कर रहे हैं हमारी बात कहा होनी चाहिए तुर्बे के वार्ड में सुविधा की बात होनी चाहिए नई मुंबई को हम लोग कैसे विकसित करेंगे उसके ऊपर बात होनी चाहिए लेकिन हम जब टीवी पे देखते हैं एक ही बताया जाता है ये कौन सी जात का है ये कोई धर्म का है हमारी लड़ाई इसके ऊपर ही है अगर हमको जड़ से उखाड़ना है तो नीचे से उनको उठना पड़ेगा मैं यहाँ के लोगों को इतना अपील करना चाहता हूं यहाँ पे जितने उम्मीदवार खड़े हैं उनको पहला पूछो हमारी सुरक्षा का क्या करने वाले हैं हम मुस्लिम हैं हम हिंदू हैं हम मराठा हैं हम स्वर्गीय हैं हम डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर का विचार लेने वाले और समर्थन करने वाले लोग हैं अगर हमें यहाँ पे आप सुरक्षा कैसे देंगी आपकी पार्टी सुरक्षा कैसे देंगी क्योंकि आपकी पार्टी हमें इस महाराष्ट्र से 16 तारीख के बाद निकालने की घोषणा करती है आपको मत मांगने का अधिकार है क्या आपको वोट मांगने का अधिकार है क्या आप पहले उन नेता को पूछो हम भारतीय जनता पार्टी को पूछो आप शिवसेना सिंधेगढ़ को पूछो कि आपके नेता जिस तरीके से बात कर रहे हैं इस 16 तारीख के बाद महाराष्ट्र से और देश से हम कुछ लोगों को यहां से निकालने वाले हैं अभी आपको सोचना है वोट किसको देना है जिसको वोट देंगे वो अगर हमको निकालने की बात करते हैं, तो हम शरद पवार की पार्टी जो है वो मंदा ता, ताई के नेतृत्व में आपको आश्वासित करते हैं किसी का बाप आएगा तो भी तो आपको निकालने नहीं देंगे या आपको वादा है हम आपको वादा करते हैं लड़ाई है संघर्ष है इस संघर्ष में या कोई आके बोलेगा के हम लोकल है मैं कहना चाहता हूं देवीदास और मंदाताई भी मंदाता है कोपरी गांव में कोपरी गांव में वो रहते हैं और कोपरी गांव में रहके समाज सेवा करते हैं आज मंदाताई यानी देवीदास का रूपा ने एक नवीन पर्याय तुम्हाला सर्वांना भेटलेला आहे एक संधी फक्त तुर्बेगावच्या लोकांनी दिली तो कोपरीगावचा इतिहास हा मताधिक्याचा असेल आणि तुर्बेगावचा मिळालेला मताधिक्यावर आमचे दोन्ही उमेदवार ऐतिहासिक मताधिक अशा प्रकारचं आव्हान आपल्याला करतो आहे त्यामुळे आपण काही काळजी करू नका फक्त तुर्बेगाव नव्हे तो, तो कोपरी गावापर्यंत असलेला हा मतदार राजा आहे तो राजाने ठरवलेला आहे या देशामध्ये जी काय अशांतता निर्माण केली जाते या देशामध्ये धर्मवाद निर्माण केला जातो या देशामध्ये या ठिकाणी जातीवाद निर्माण केला जातो या पक्षाला बाजूला काढून हुकुमशाही मोडून काढायची म्हणून तुतारी वाजवणारा माणूस एवढा चिन्ह लक्षात ठेवा आणि देवीदास आमच्या चिन्ह आहे इस्त्री या दोन चिन्हावर आपण बटन दाबून ऐतिहासिक मताने निवडून द्या एवढे आवाहन करतो थांबतो जय हिंद जय महाराज भांगारे कुठे गेला